जैसा कि आप लोगों ने पार्ट 1 में देखा था, मैंने इस तोते को नहलाकर कुछ खिलाया था। मुझे इसको इस छीके में रखने में बहुत दिक्कत आ रही थी, और तो और इसने बोरी को भी पूरा काट दिया था, साथ में इस छीके को भी। इसी में मैंने जुगाड़ करके इसके लिए झूला बना दिया। थोड़ी देर में करण के साथ हम तीनों पिंजरा लेने निकल जाते हैं। जिसके घर से हमें पिंजरा लेना था वो घर ढूंढते ढूंढते तो हम खुद ही रास्ता भूल जाते हैं। तभी हमें रास्ते में दारूड़िया दिखाई दिया, जो कि बीच रास्ते में पड़ा हुआ था। और भाई साहब ये देखो, लोकेशन डालकर दोबारा ढूंढना चालू करते हैं। फिर यहाँ पहुंचकर फाइनली पिंजरा ले लिया। हम तीनों इसे लेकर घर निकल जाते हैं। फाइनली इसे इसके नए घर में रख लिया और इससे ये भी बहुत खुश लग रहा था। चलो इसी के साथ अगले व्लॉग में मिलते हैं। जय श्री राम।